आपको पता है नासा ने अपने एडवांस्ड साउंड रिकॉर्डर से सूर्य की आवाज रिकॉर्ड की है। वह आवाज हमारे वेद ग्रंथ के शब्द ओम से बिल्कुल मैच करती है। उस आवाज को नासा ने दुनिया भर में सुनाया भी है। वैसे भी हमारे भारत में सूर्य देव को भगवान माना जाता है और अब तो आवाज भी वैसी है। अगर आपको ये फैक्ट इंटरेस्टिंग लगा तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच।